आज हम करेंगे XUV 700 का बम्पर रिपेयर करके पेंट। ये हमने रिपेयर कर लिया है। इसके बाद हमने बॉडी प्ले भर के उसे घिसा। घिसने के बाद हमने एनसी पट्टी भरी। एनसी पट्टी भरी जाती है फिनिशिंग के लिए। मैंने पहले ही वीडियो में बताया, अगर एनसी पट्टी हम नहीं भरेंगे तो पेंट में फिनिशिंग नहीं आ पाएगी। ये हमने फटाफट एनसी पट्टी भर ली। एनसी पट्टी भर के अब हमने अस्तर मारना शुरू कर दिया। ये हमने अस्तर मारना शुरू करा। उसके बाद फिर बेस मारी। बेस मारने के बाद हमने मारी पर्ल के बाद मारी क्लियर। ये हमारा बम्पर तैयार हो गया है पेंट हो के। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू।